हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अ मिनी ब्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और अभी हो रही है शाम, टाइम हो रहा है 6:30 और आज हम सॉरी 8 बजने वाले हैं। मेरे को टाइम का पता ही नहीं है। तो आज हम बना रहे हैं लेमन चिकन। तो सोचा मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर देती हूँ, क्योंकि जब मैंने लास्ट ब्लॉग में डाला था तो मैंने रेसिपी नहीं डाली थी। टाटा, सी यू।